So good morning to all of you students. Let's continue with our chapter polynomials exercise 2.5. Now yesterday we were doing question number 8. Factorize each of the following. So we have done first, second and third part, and I told you to do fourth and fifth part. I hope you have tried. Now let us do that fourth and fifth part in the class also. Fourth part is 64a cube minus 27b cube minus 144a square b. Now from the question you can see it is of the form a cube minus b cube minus 3a square b plus ab square somewhat. Now we want our a and our b. So we can see here 64 can be written as 64 kiska cube hota hai? 4 ka cube. 4 4s are 16, 16 4s are 64. So 4a whole cube. 64a cube can be written as 4a whole cube minus 27 is the cube of 3. So it will be written as 3b whole cube. Now our a is what? A is 4a and b is 3b. Now identity kya hai? A cube minus b cube. A cube minus b cube minus 3a square b. अब आपने इसको स्प्लिट करना है. अब जिसको स्प्लिट करना है तो आप यहां से नहीं लिखोगे कि कैसे स्प्लिट करूं. आपको पता चल गया आपका a आपका b. अब लिखोगे 3a square b. 3 a is 4a b is 3 plus 3 ab square. A is 4a, b is 3b square. ठीक है, अब देखेंगे कि ये जो हमने स्प्लिट 3a square b किया है उससे हमारे पास 144a square b आ रहा है कि नहीं. 4 4s are 16, 3 3s are 9. 16 into 9 is 144. 144a square b. And here 3 square 9, 9 3s are 27. 27 into 4 is 108 AB square. ठीक है, जब आपके पास a आ गया b आ गया तो अपने आप जब 3 a square b और a b square करोगे वो question को satisfy करेगा. So now using a cube minus b cube minus 3 a square b plus 3 a b square is equal to a minus b whole cube. We get the answer 4a minus 3b cube. Further, fine, please note down. So, note it. Come to the next question now. Fifth part. Fifth part में देखेंगे बेटा. अब आप कहोगे कि मैम हमारे पास तो जैसे a square b, a b square होना चाहिए. यहाँ पर तो सिर्फ एक ही variable है और last term में कुछ भी square नहीं है. लेकिन आपने beginning में देखना है.
कि बिगनिंग वाली टर्म्स में क्या जो टर्म्स है उसका क्यूब बन रहा है। जैसे 27p क्यूब को हम लिख सकते हैं 3p होल क्यूब माइनस 1 over 216 is the cube of 6. 6 6 are 36. 36 into 6 is 216. So it will be written as 1/6 whole cube minus 3. A क्या है आपका 3p, B क्या है 1/6. थ्री ए स्क्वायर बी प्लस 3 a b square. नाउ व्हेन यू विल सॉल्व इट, 3 3s are 9 और ये 3 6 के साथ कट जाएगा 2, तो 9/2p square वही आएगा। एंड यहां पर बेटा 3 2s are 6, एक मिनट, 3 into 3 into 6/6 ऐसे आएगा ना, तो 3 2s are 1/4p, 1 का स्क्वायर 1 होता है, तो आपके पास क्या बचेगा 1/4। ये आप अपनी ये आप चेक कर सकते हो, लेकिन अगर आपने a क्यूब और b क्यूब सही लिखा है तो ये ऑब्वियसली सेटिस्फाई करेगा ही। सो फॉर यूजिंग दिस आइडेंटिटी व्हाट इज अवर a नाउ 3p एंड व्हाट इज द b 1/6। सो द यूजिंग ऑफ दिस आइडेंटिटी we get the answer 3p minus 1/6 cube. Hurry up students, note down. Any doubt? All right. Now come to the question number 9. See, beta, question number 9 is x cube plus y cube. Verify. We have to verify. So we have done certain identities, and before the vacations, I told you that these are also the two identities. इनके बेस पे भी questions आते हैं. Like it may be x cube plus y cube. 3a whole cube plus 4y whole cube क्या होगा? आपने ये identity लगा के solve करना है। But here in this question we have to verify this identity. Now when we have to verify any question, what we have to do? जैसे हमारे पास left hand side में x cube plus y cube है, उसको हम कुछ नहीं कर सकते। What we are going to do? We are going to solve our right hand side. So I'm going to do one part you will be doing yourself. Question number 9. First part. Verify x cube plus y cube is x plus y, x square plus y square minus xy. Now this is the identity which you have to learn also. A cube plus b cube. A cube in terms of a or b learn कर सकते हो. A cube plus b cube is a plus b into a square plus b square minus ab. ठीक है? This is a cube plus b cube is not same as a plus b whole cube. ये अलग है, ये अलग है. ठीक है? So now we have to verify. For verification, you will take the right hand side. All of you start solving. Right hand side is x plus y into x square plus y square minus xy. Now what to do? First of all, we'll multiply this x with this full bracket, and then we will multiply this y with this full bracket. And there will be the terms will get cancelled, and we will left with x cube plus y cube. Let us see. X into x square
प्लस वाई स्क्वायर माइनस एक्स वाई प्लस वाई इंटू एक्स स्क्वायर प्लस वाई स्क्वायर माइनस एक्स वाई एक्स इंटू एक्स स्क्वायर इज एक्स क्यूब प्लस एक्स वाई स्क्वायर माइनस एक्स इंटू एक्स एक्स स्क्वायर वाई प्लस वाई एक्स स्क्वायर प्लस वाई इंटू वाई स्क्वायर इज वाई क्यूब माइनस एक्स वाई स्क्वायर. दिस इज वेरी इजी. यू ऑल नो हाउ टू मल्टीप्लाई द वेरिएबल्स. अब देखो बेटा ये एक एक्स है दो वाई स्क्वायर कहां पर है वो टर्म जिसमें एक एक्स और दो वाई स्क्वायर है. ये रही एक्स वाई स्क्वायर नेगेटिव एक्स वाई स्क्वायर पॉजिटिव इट विल गेट कैंसल. एक्स स्क्वायर वाई पॉजिटिव एक्स स्क्वायर वाई नेगेटिव इट विल ऑल्सो गेट कैंसल एंड वी आर लेफ्ट विद ओनली एक्स क्यूब प्लस वाई क्यूब विच इज अवर लेफ्ट हैंड साइड. सो यू विल राइट फर्दर left hand side is equal to right hand side and verified. ऐसे आइडेंटिटी सॉल्व करना कम आता होता है एग्जाम में. इस आइडेंटिटी को यूज करके क्वेश्चन आते हैं. जैसे मान लो ऐसे क्वेश्चन आ सकता है आपके पास 2x³ + 4yq सॉल्व करो. ठीक है तो यू शुड नो द आइडेंटिटी दिस. यहाँ पर x क्या है 2x y क्या है 4y फिर ये आइडेंटिटी लगाकर इसको सॉल्व करना. ठीक है वो करवाऊंगी जब समझ आएंगे एक्स्ट्रा. ठीक है सो सेकंड पार्ट यू आर गोइंग टू डू योरसेल्फ. ये देखो नेक्स्ट क्वेश्चन ही है. सी द नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 10. फैक्टराइज दिस इज द क्वेश्चन बेस्ड ऑन द अबव आइडेंटिटी जो भी आपने की है. अब हमारे पास क्या है 27yq + 125zq अलग अलग पे क्यूब है. ठीक है सो हाउ टू फैक्टराइज. सो यू शुड रिमेंबर दिस आइडेंटिटी ऑफ x³ + y³ जो अभी की है. लेकिन यहाँ पर y का क्यूब है और यहाँ पर सिर्फ नंबर क्या है 27. तो हमें पहले होल क्यूब बनाना है. 27y³ को लिखेंगे बेटा 3y³ + 5z³. I hope it is clear. Any doubt to anyone? Just raise your hand and you can ask. ठीक है अब using x³ + y³ identity which we have done just now, you can write the identity by taking a or b also. प्लस वाली आइडेंटिटी में पहले ब्रैकेट में प्लस है फिर ए की बार माइनस है. माइनस वाली आइडेंटिटी में यहां माइनस है बाकी सब जगह प्लस है. देखो व्हाट इज अवर एक्स. एक्स आपका है बच्चे 3y और वाई आपका क्या है 5z. तो यहां फिल करेंगे 3y + 5z. थ्री वाई स्क्वेयर मतलब x का स्क्वेयर मीन्स 3y² y का स्क्वायर मींस 5z² माइनस 3y × 5z. आई होप इट इज क्लियर टू एवरीवन. प्लीज नोट डाउन. सो वी गेट 3y
plus 5z. It will be 9y square plus 25z square. बस इतना ही आपने सॉल्व करना है, आगे मल्टीप्लाई नहीं करना. मल्टीप्लाई करोगे तो फिर आपके पास अल्टीमेटली यही बच जाएगा, कैंसिल होएंगी टर्म तो ये आ जाएगा. बट वी आर नॉट हियर टू रीच टू अवर क्वेश्चन. क्वेश्चन पे नहीं ना पहुंचना, बस हमने राइट हैंड साइड लगाई ये 3y plus 5z, इसको सॉल्व कर दे. All clear? Now let us do the, all of you start doing the next part. माइनस 343 एम क्यू. हरी अब बेटा करो, फिर आफ्टर 2 मिनट्स आई डिस्कस. Yes, Dhiren. Bolo, beta. Dhiren, you are unmuted. You want to say something? All right. Who has done this sum? Raise your hand. जयति और बस एक ही जयति ने की है. व्हाट अबाउट अदर्स? नितिश, ओके. हरी अप स्टूडेंट्स, 64m³ विल बी रिटन एज 4m होल क्यूब. And 343 n³, 343 किसका क्यूब होता है? 7 का. 7 7 का 49, 49 into 7 is 343. Look here. Now here we will apply the identity of x³ minus y³. Minus वाली identity. वो क्या होती है? यहां माइनस और यहां प्लस. x³ माइनस y³ इज x माइनस y, x² प्लस y² प्लस xy. दोनों आइडेंटिटीज में माइनस एक बार ही लगना है. प्लस वाली में xy के साथ माइनस, और माइनस वाली आइडेंटिटी में पहले छोटे वाली ब्रैकेट में माइनस. सो वी गेट 4m minus 7n, 4m whole square plus 7n whole square. Fine. Please note down those I have not done earlier.
Now next question, question number 11. Factorize 27x cube plus y cube plus z cube minus 9xyz. See on the book page number 48, identity number 8. X cube plus y cube plus z cube minus 3xyz is equal to x plus y plus z into x square plus y square plus z square minus xy minus yz minus zx. So this is the identity which we are going to apply in this question. Look here on the board. X cube plus y cube plus z cube minus 3xyz. ये किसके बराबर है? X plus y plus z bracket close next bracket. X square plus y square plus z square minus xy minus yz minus zx. This identity you have to learn. So now question number 11. 27x cube. This is the question which we have to factorize. अब हम देख सकते हैं इस identity के साथ relate करके ये y cube ये z cube x y z यहाँ 3 है या 9 है या लेकिन यहाँ क्या है 27x cube fine so we can write it as 3x cube plus y cube plus z cube minus 3 x क्या है 3x y given the identity a cube matlab x cube plus y cube plus z cube minus 3xyz here our x is 3x to ye left hand side ki identity ki ban gayi humne kya karna hai right hand side now using the above identity ye aapne likhna hai we get What is the right hand side? ये left hand side है ना बेटा? Right hand side क्या है? X plus y plus z means 3x plus y plus z 3x whole square plus y square plus z square minus xy. X की value क्या है? 3x. 3x y. Y की value y है. Minus y z y की वैल्यू y है z की वैल्यू z है माइनस zx z इनटू 3x why because the value of x is 3x by chance इस क्वेश्चन में y की वैल्यू y है z की वैल्यू z है ठीक है क्वेश्चन ऐसे भी आ सकता है 27x cube plus 64y cube plus 343z cube तो उसमें y की वैल्यू भी चेंज हो सकती है z की वैल्यू भी चेंज हो सकती है ठीक है So we will write its answer 3x plus y plus z 9x square plus y square plus z square minus 3xy minus yz minus 3z that's it इसको आगे नहीं सॉल्व करना कि इसको इसके साथ फिर तो कैंसिल करके आप दोबारा क्वेश्चन पे पहुंच जाओगे इस पे राइट हैंड साइड वाली आइडेंटिटी लगाई एक ब्रैकेट सिंपल थी दूसरे ब्रैकेट में स्क्वायर था तो उसको सॉल्व कर दिया एनीवन वांट्स टू आस्क एनीथिंग एनी डाउट बेटा प्लीज नोट डाउन Noted. No response is coming. Am I audible properly? Yes, ma'am. Okay, fine, fine.
So let's come to the next question. Next question number 12 is again verify. Verify x cube plus y cube plus z cube minus 3xyz is equal to this. अब बेटा हमने जैसे ये हमारे लेफ्ट हैंड साइड पे आइडेंटिटी है जो अभी हमने की, आपने इस क्वेश्चन में आइडेंटिटी नहीं लगानी अपनी तरफ से। जहां वेरीफाई लिखा होता है वहां मतलब है कि या आप लेफ्ट हैंड साइड उठाओ या आप राइट हैंड साइड उठाओ और उसको सॉल्व करो। अब अगर आप लेफ्ट हैंड साइड लेते हो तो उसमें कुछ फैक्टराइज करने का नहीं है, ठीक है। तो इन दिस क्वेश्चन नंबर 12 वी विल पिक द राइट हैंड साइड, we will solve it and you will get to the left hand side, right? So directly I'm going to start with the right hand side question. You can see from the book right hand side aapne pick karni hai, usko solve karna hai. What it is, see here the calculation is bigger. Now, first of all, we will solve this bracket, bigger bracket. यहां क्या है? X minus Y square means which identity? A minus B square whole square. That is what? A square plus B square minus 2AB. तो वो वाली identity लगाएंगे हम. देखो बोर्ड पे x square plus y square minus 2xy, similarly y square plus z square minus 2yz plus z square plus x square minus 2z, ठीक है। अब कुछ कंबाइन हो रहा है, x square plus x square 2x square, y square plus y square 2y square, z square plus z square is 2z square. ये टर्म्स हो गई माइनस 2xy माइनस 2yz माइनस 2zx. I hope you are getting. Now you see, inside the bracket with every term we are having two. Common लेके बाहर निकालेंगे. ये two इसके साथ cancel. You are left with. अब इसके आगे बेटा कैलकुलेशन बड़ी है. I want you to try at home. नहीं होगा कहीं प्रॉब्लम आएगी तो I'll discuss tomorrow. What you have to do? Very carefully. You have to multiply. आपने पहले लिखना है x, फिर ये सारी ब्रैकेट प्लस y, फिर ये सारी ब्रैकेट प्लस z, फिर ये सारी ब्रैकेट. पहले x के साथ सबको मल्टीप्लाई करोगे, फिर y के साथ सारी टर्म, फिर z के साथ. यू विल गेट सो मेनी टर्म्स, 1 2 3 4 5 6 7 12 18 टर्म्स यू विल गेट. 18 टर्म्स में से बेटा कितनी सारी टर्म्स कैंसिल हो जाएंगी, आपके पास बचेंगी सिर्फ 4 टर्म्स जो आपका लेफ्ट हैंड साइड है, ठीक है. सो एवरीवन यू नो हाउ टू डू द कैलकुलेशन, इसके आगे आप खुद ट्राई करोगे. पहले x को सबके साथ मल्टीप्लाई करना, मल्टीप्लाई तो करना आता ही है सबको. x क्यूब प्लस एक्स वाई स्क्वायर प्लस एक्स जेड स्क्वायर माइनस एक्स स्क्वायर वाई माइनस वाई जेड एक्स माइनस जेड एक्स स्क्वायर एंड सो ऑन. ओके, सो आई वांट यू टू ट्राई. मैम. हाँ जी बेटा बोलो. मैम जो हाफ हमने लिया वो हमने अपने प्रूफ करने के लिए लिया या आइडेंटिटी में ही था? दोबारा बोलो.
मैम जो हाफ हमने लिया एक्स वाई जेड के प्लस एक्स वाई जेड एक्स प्लस वाई प्लस जेड में, वो हमने प्रूफ करने के लिए लिया है बेटा। वो क्वेश्चन में गिवन था, हमने कुछ नहीं लिया। ये मतलब ये है ना, जब हम हमारी लेफ्ट हैंड साइड जो है उसकी आइडेंटिटी हमें गिवन है, वो कैसे आई वो इस क्वेश्चन में बता रहे हैं, ठीक है। वो इस तरह से आई, हाफ लेना ही पड़ा तभी टू कैंसिल होगा। आपने इसमें ये नहीं देखना कि हाफ क्यों, हाफ क्वेश्चन में दिया हुआ था इसलिए हमने हाफ लिया, अल्टीमेटली सॉल्व करने के बाद हमारे पास आंसर आया जो कि हमारा लेफ्ट हैंड साइड, ठीक है लक्ष्य। यस हाँ, नाउ वी विल डू क्वेश्चन नंबर 13। 2 minutes आर लेफ्ट, सो हरी अप, लेट अस क्विकली डू दैट आल्सो। Tomorrow we will finish this chapter and we will start the new chapter. Fine? Question number 13. If x plus y plus z is equal to 0, show that, ya prove, x cube plus y cube प्लस जेड क्यूब इज इक्वल टू 3xyz। देखो बच्चे, दिस इज गिवन एंड दिस इज व्हाट वी हैव टू शो, वी हैव टू प्रूव। जो चीज प्रूव करनी है वो हमारे क्वेश्चन का सॉल्यूशन होना चाहिए। जो हमें गिवन है हमने उसको पिक करना है, ठीक है। जो गिवन है जैसे इफ दिस इज इक्वल टू 0, इसको हमने पिक करना है एंड वी हैव टू रीच टू हियर। हाउ वी विल डू, दिस इज गिवन सॉल्यूशन, कैन आई राइट एक्स प्लस वाई इज इक्वल टू माइनस जेड, 0 जेड को उधर ले गए, 0 माइनस जेड इज माइनस जेड, 0 माइनस 7 माइनस 7, 0 माइनस 8 माइनस 8, सिमिलरली 0 माइनस जेड इज माइनस जेड। This you have to remember. हमें कुछ क्यूब में चाहिए ना आंसर, तो हम क्या करेंगे, क्यूब इन बोथ साइड्स। अब ध्यान से देखो, जब हमने इसकी इसका क्यूब करना है तो क्यूब का मतलब ये नहीं कि एक्स क्यूब प्लस वाई क्यूब इज इक्वल टू माइनस जेड क्यूब, नो। क्यूब का मतलब पहले हम इसका पूरे का क्यूब करते हैं, कंबाइंड एक्स प्लस वाई क्यूब इज इक्वल टू माइनस जेड क्यूब, ठीक है। नाउ वी विल हियर अप्लाई द आइडेंटिटी ऑफ ए प्लस बी क्यूब। क्या है वो आइडेंटिटी, ए क्यूब प्लस बी क्यूब प्लस 3ab इंटू ए प्लस। अब यहां पर ये वाली फॉर्म लगानी पड़ेगी। अगर आप 3a² b प्लस 3ab² लगाते हो फिर कॉमन लेना पड़ेगा। इसे याद रखना है कि कैसे करना है ये सम। जैसे x प्लस वाई क्यूब एक्स क्यूब प्लस वाई क्यूब प्लस 3xy, ए क्यूब प्लस बी क्यूब प्लस 3ab इंटू ए प्लस बी इज इक्वल टू माइनस जेड क्यूब। एक्स क्यूब प्लस वाई क्यूब प्लस 3xy, वॉट इज द वैल्यू ऑफ एक्स प्लस वाई, एक्स प्लस वाई की वैल्यू क्या है, माइनस जेड, वी कैन यूज हियर। तो एक्स प्लस वाई की जगह पे हम क्या लिख देंगे, माइनस जेड। हमने अपने सॉल्यूशन तक पहुंचना है ना बच्चे, तो उसके लिए हमें ये वाली आइडेंटिटी फॉर्म में लगाकर एक्स प्लस वाई की वैल्यू क्या है, माइनस जेड। आगे करूंगी ऊपर, सो एक्स क्यूब प्लस वाई क्यूब प्लस माइनस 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 3xyz इज इक्वल टू माइनस जेड क्यूब। अब देखो, माइनस जेड क्यूब को इधर लेके आओगे इट विल बिकम प्लस जेड क्यूब, और माइनस 3xyz को उधर लेके जाओगे इट विल बिकम प्लस 3xyz, and that is our required solution proof. This implies
एक्स क्यूब प्लस वाई क्यूब प्लस जेड क्यूब इज इक्वल टू 3xyz एंड so this is a method to solve the question. Similarly, in your extra books, there are so many questions, ठीक है, जो proof वाले हैं, तो वो practice करनी पड़ेगी आपको, think करना पड़ेगा that how you can take the sum, how you can begin it to reach to the solution which is required in the question. Fine? Any doubt? So time is over, beta. You have your class after 2 minutes, right? Fine. See you tomorrow. Complete the sum which I have told. Take care.